जी अस्सलाम वालेकुम, हाल चाल जी खैरियत से हैं। ये देखिए जी, इधर भी इन्होंने जानवर रखे हैं, डक्स हैं और डक्स की किस्म है और जिसको उन्होंने ढका हुआ है जी ऊपर से जाली लगा के कहीं उड़ ना जाए। और ये है जी इनकी वजह। और साथ वो दूसरी है सफारी पार्क क्या है उधर जी, जो बोट वगैरह चलाते हैं उनका सारा तरीकाकार है। और इधर ये देखें जी